आप सभी। तो आज हम खेलने वाले हैं हमारे फेवरेट स्नो। जी हाँ, आज हम खेलने वाले हैं स्नो। बिना किसी देर का तो बस शुरू करते हैं। आज हम करने वाले ओनली शॉर्ट गन चैलेंज। जी हाँ, आज हम करने वाले ओनली शॉर्ट गन चैलेंज। मतलब तो मैं विंचेस्टर यार, Hey, that's pretty good. शॉर्ट गन में यूज करने दो। तो चलिए हम आगे चलते हैं। सो गाइज मैं अपना जॉयस्टिक सेट कर लेता हूँ। मैं अपने जॉयस्टिक साइज को थोड़ा सेट कर रहा था, बहुत बड़ा हो गया था। पिस्टल अब हम नहीं ये पास लेते। चलो, छोटी लग रही है भाई मुझे तो। कोई नहीं, हम देख रहे हो भाई कितनी छोटी मुझे गन लग रही है। ओके, तो हम अभी दूसरी ये गन लेते हैं। नहीं, ये वाली लेते हैं।
अब यहाँ पे मैंने कर दिया स्मोक की लेयर ताकि वो कंफ्यूज हो जाए। अबे अबे थरू थरू अबे साले मैं भी शॉटगन यूज कर रहा हूँ और ये भी शॉट। This is not okay. ओ मैं विंडो के थ्रू चला गया। अरे कहाँ पे गए बंदे? सो गाइस ये है लास्ट गेम। कहाँ पे? सो है गाइस, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा तो हमको ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल। हम मिलते हैं एक अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।